इस दौर में हर किसी का ही दिल करता है कि घर में रह के ही बेकिंग की जाए। बेकरी से महंगे महंगे केक लेने से बेहतर है घर में खुद ही केक बनाएं। तो हर किसी के पास ओवन मौजूद नहीं होता और मैं आज आपको कढ़ाई में केक बनाने का तरीका बताऊंगी। आपने कंप्लीट रेसिपी देखनी है, कोई भी पार्ट मिस नहीं करना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बबरकत नाम से। अस्सलाम वालेकुम। केक बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे जूसर जग ले लेंगे। इसमें हम 2 अदद रूम टेम्परेचर अंडे इस्तेमाल करेंगे। फ्रिज वाले अंडों का इस्तेमाल नहीं करना। बड़े साइज़ के मैंने 2 अंडे लिए हैं। यहाँ पे हम जूसर जग लेंगे, ये भी हर घर में ही अवेलेबल होता है। अभी हम क्या करेंगे, इसमें हाफ़ कप शुगर डाल देंगे। तो अगर आप जूसर जग में नहीं बना रहे तो शुगर पाउडर का इस्तेमाल कीजिएगा, और अगर आप जूसर जग में बना रहे हैं तो आपने मोटी वाली चीनी का इस्तेमाल कर लेना है। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें 2 चम्मच कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल करेंगे। और इसके बाद हम अंडे की स्मेल को रिमूव करने के लिए, अच्छा सा टेस्ट लाने के लिए, खुशबू लाने के लिए इसमें हम चंद कतरे वनीला एसेंस के डालेंगे। ये तो केक में लाजमी ही जो है वो डालना पड़ता है। इसके बाद हमने इसमें 2 से 3 चम्मच दूध का इस्तेमाल किया है और इसको हमने अच्छी तरह से बीट किया है। इतना बीट किया है कि जो शुगर थी वो भी इसमें मिक्स हो गई है। अभी हम क्या करेंगे, एक बाउल लेंगे और इसको हम बाउल में शिफ्ट करेंगे। अभी बारी आती है ड्राई इंग्रेडिएंट्स की, जो हम इसमें ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें लेंगे मैदा। यहाँ पे मैंने 1 कप मैदा लिया है, लेकिन हम ये सारा इसमें नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। यहाँ पे मैंने आधा कप मैदा डाला है। 4 चम्मच मैंने यहाँ पे कोको पाउडर का इस्तेमाल किया है, 1/4 कप। ठीक है। इसके बाद मैंने हाफ़ टेबल स्पून इसमें बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल किया है। बेकिंग सोडा अवेलेबल है तो आप हाफ़ टी स्पून बेकिंग सोडा का इस्तेमाल कर लें। मेरे पास नहीं है तो मैं सिर्फ बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल करूँगी। इसके बाद हैंड बीटर की मदद से हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और अगर हमें बैटर थोड़ा सा पतला लगा तो जो हमने मैदा रखा हुआ है वो हम इसमें थोड़ा थोड़ा ऐड करते जाएंगे। इसको हमने इतना मिक्स करना है कि कोई भी लम्स या गुठली इसमें ना रहे। स्मूथ सा बैटर बन के तैयार होना चाहिए ताकि केक हमारा अच्छे से फूले और अच्छा सा बेक हो। अभी हमने इसमें मैदा और ऐड किया है, साथ ही साथ हैंड बीटर की मदद से हम इसको मिक्स करते जाएंगे। जितनी देर में हम ये बैटर बनाते हैं आपने भी एक काम करना है, आपने चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिएगा और छोटा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी है। तो अभी हमने इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। तो यहाँ पे मुझे बैटर थोड़ा सा पतला लगा है तो बाकी का जो मैदा था वो भी हमने इसमें डाल दिया है। यहाँ पे 1 कप मैदा लगा है और 4 चम्मच इसमें कोको पाउडर का इस्तेमाल हुए हैं। हाफ़ टेबल स्पून इसमें बेकिंग पाउडर इस्तेमाल हुए हैं। यही 3 चीज़ें ड्राई इंग्रेडिएंट में हमने इस्तेमाल की हैं। अभी हमने यहाँ पे डिस्पोजेबल बेकिंग ट्रे ले लिया, इसको ऑयल से ग्रीस करके मैदा हमने इसमें डस्ट किया है। मेरे पास दूसरा भी बेकिंग मोल्ड था लेकिन मुझे इस शेप में केक चाहिए तो मैं इसी में ही बनाऊंगी। अगर आपके पास नहीं है तो आप कोई भी एलुमिनियम का बर्तन ले सकते हैं, उसमें आप इसको बेक कर सकते हैं। अभी हमने ये सारा मिक्सचर इसमें शिफ्ट किया है और अभी हम क्या करेंगे, इसको बेक करेंगे। जिनके पास तो ओवन है वो ओवन में बेक कर लें, जिनके पास ओवन नहीं है वो इस तरह से कढ़ाई लें, इसमें नमक डालें और प्लेट को उल्टा करके रखें। इसके ऊपर ये आप केक वाला मोल्ड रखें और इसके ऊपर आप ढक्कन दे दें और इसको तकरीबन आपने 30 मिनट पे आपने इसको चेक एक बार लाजमी करना है। और तकरीबन 35 मिनट में ये केक अच्छी तरह से बेक हो जाता है। फ्लेम आपने इतनी रखनी है जितना आप चावलों को दम देते हैं। 35 मिनट में हमारा यह केक अच्छे तरीके से बेक हो जाएगा। आपने इस रेसिपी को ट्राई करना है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी है। आप घर में इस केक को लाजमी ट्राई करें।